बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं पुणी आसूची बड़ सूचना नुआ अपडेट प्रबल शीतर थरिला सारा ओडिशा 10 डिग्री तलक खसी रातिर तापमात्रा आहरी 5 दिन थराइब प्रबल शीत वृद्ध शिशु घर बाहर मना थुरथुर थरिब सारा ओडिशा जार थरिब सारा ओडिशा सेपटे आसूची पुणी एक लघुचाप राज्य में प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आप देखुं नरसिम्हा क्रिएशन स्पेशल तेज यहाँ नहीं कौन रही संपूर्ण डिटेल्स इनफॉरमेशन आज वीडियो रे आपण माने जानि परिबे तेबे आपण माने जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि परछंती आपनकर संग साथी मानको वीडियो को शेयर करनियतु जदि आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखछंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे राज्य में शीतर लहरी जारी रही गत 2 दिन हेब राज्य में प्रबल शीत अनुभूत होउछि। आज राज्यर 10टी स्थान में तापमात्रा 10 डिग्री तलक खसी उत्तरा पवन धीरे धीरे सक्रिय होतारु राज्य को ठंडा और शुष्क वायु अधिक प्रभावित होगा यह सहित राज्यर किछि अंचल में कुहुड़ी देखा मिलूचे। तेबे घु उदयगिरी सर्वनिम्न तापमात्रा 7 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड कर जाइछे। आंचलिक पाणीपाग रिपोर्ट अनुसार टून सिटी रे गत रात्रि तापमात्रा प्राय 3 डिग्री तलक खसी राजधानी भुवनेश्वर 11.5 एवं कटक 11 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड कर जाइछे। तेबे आगामी 24 घंटे राज्यर विभिन्न स्थान में तापमात्रा आहरी कमिबो बोली अनुमान कर जाउछे। राज्यर 9टी जिले में येलो वार्निंग जारी कर जाइछे। झारसुगुड़ा सुंदरगढ़ देवगढ़ केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर अनुगोल एवं ढेंकानाल रे शीतर लहरी जारी रहिबारे बोली सूचना मिलुछे। तेबे एइभली पाग आसंता 14 तारिख पर्यंत लागि रहिबो बोली पाणीपाग विभाग सतर्क सूचना जारी करिछे। सेपटे आसुची पुणी एक लघुचाप 15 तारिख पर राज्य होई परे प्रबल वर्षा एने मिलुछी सूचना विदेशी पाणीपाग संस्थार आकलन। तेबे एथिला बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं आगको नुआ अपडेट पई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आउ एक नुआ वीडियो रे से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।